आशिक जी, आपका फोन आया है आशिक जी। कृपया करके अपना फोन उठा लीजिए आशिक जी। आशिक जी, आपका अर्जेंट मीटिंग होगा आशिक जी। कृपया करके अपना फोन रिसीव कर लीजिए आशिक जी। मिस्टर आशिक, प्लीज पिकअप द कॉल। आशिक जी, आप कहाँ पर हैं? आपका फोन का घंटी बहुत देर से बज रहा है। कृपया करके अपना फोन रिसीव कर लीजिए आशिक जी। प्लीज आशिक जी, प्लीज पिकअप द कॉल।